हर साल की तरह इस साल भी कच्छी मेमन स्टूडेंट फेडरेशन भीमपुरा यूनिट की जानिब से अजीम उलशान दावत इफ्तार डिनर का अहतमाम किया गया तकरीब का आगाज अल्लाह ताला के बाबरकत नाम से हुआ फरीद जुबैर गोदराई ने तलावत कुरान मजीद की शादत हासिल की मारूफ सनाख्वा असद गुलाम नबी ने बारगा रसालत सल्लाम में गुलाय अकीदत पेश किए

ये रोजे हैं तुम पर जो फर्क किए गए हैं ये तुम पर नहीं फर्क किए गए बल्कि तुमसे पहले लोगों पर भी ये फर्क किए गए थे मगर रोजे का सिर्फ एक ही मकसद है लो तुम ताकि तुम तकवा गुजार खिताब के अख्ताम पर मुल्क और कौम की सलामती और खुशहाली और बीमारों के लिए दुआएं सहित कराई गयी इस शानदार और पुरवक तकरीब में कच्ची में मन मरकजी जमात के और मैंबरान समेत एला इलाके की कसी तादाद ने शिरकत की मेहमानों के लिए खसूस इफ्तार डिनर का एहतमाम किया गया था तकरीब में कच्ची में मरकजी जमात के चेयरमैन गुलाम फारूक अरतानी नोमान अब्दुलरऊफ मोहम्मद सलीम आरून कच्छी में गाड़ी खाता जमात के सदर मोहम्मद अक्रम यूसफ फारूक खलसाई भीमपुरा जमात के अहदेदारान अब्दुल करीम गोदराई मोहम्मद शकील बानोडिया इस शानदार और पुरवक तकरीब में पहले इलाका की बड़ी तादाद ने शिरकत की इस मौके पर तकरीब में शरीक मेहमानों ने इंडस आइकॉन से खसूसी बातचीत करते हुए कहा जी इस वक्त हम मौजूद हैं कचि मेहमान भीमपुरा जमात खाना में जैसे के अस् साल की तरह अस् साल भी कचि मेहमान स्टूडेंट फेडरेशन की जेरमाम काम किया गया है और इस वक्त हमारे साथ मौजूद है जाहिद करीम साहब जो अलीपुर से आते हैं आइए आज के इस तकलीफ के हवाले से जानेंगे कच्ची मेमन जमात खाने की जितनी भी तंजीम है वो रमज़ान में रमजान मुबारक के मौके पर अपनी जमात के सारे लोगों को दावत देते हैं और एक गुलदस्ते की तरह सारे इकट्ठे होते हैं और यहाँ इकट्ठे होकर मोहब्बतों भरे अंदाज़ में मोहब्बतों भरे अंदाज़ के अंदर जो है वो इस महफिल का अबतदा भी होती है और इख्ताम भी होता है तो मैं ये दुआ करता हूँ बरबरदार आलम अपनी मेहरबानियों से इन सब पे रहमतें फरमाए और इनकी इस कावेज को हमेशा कायम और दायम रखें भाई साहब जो ये रमज़ान का महीना है इस बरकत में आवाम के लिए क्या मैसेज देंगे आप मैं अवाम को एक ही मैसेज दूँगा कि सारे लोग जिस तरह सरकार दोलामाम अपनी उम्मत के गरीबों पर खास शपकत फरमाया करते थे तो हज़ूर की इसी सुन्नत को अदा करते हुए अकाल सलाम के इसी तरीक़कार को पे चलते हुए उम्मत यकजा हो और गरीबों का जितना भी ख्याल हो सके वो उसको बड़े बेहतरीन तरीके से ख्याल रखे जी इस वक्त हमारे साथ मौजूद है कच्ची मेहमान मरकज़ी जमात के चेयरमैन गुलाम मोहम्मद फ़ारूक फारतानी साहब आज की इस तकरीब के हवाले से इनसे जानेंगे अलमैकम फ़ारूक वाईक सलाम फारूक भाई क्या कहेंगे आज जो ये रखा जी ये मैं बड़ा अच्छा इफ्तार डिनर रखा था और मुझे मालूम है कि इनकी रिवायत रर्सल करते हैं तो सबसे मिलने का मौका मिला आपको आप मालूम है आमतौर पर रमज़ान में कुछ एक्टिविटीज़ कम हो जाती हैं लोगों से मुलाकात भी कम होती है तो एक तो ये कि काफ़ी लोगों से मुलाकात हुई और उन्होंने बड़ा अच्छा एहतमाम किया था और मिलने जुलने का भी हुआ और एहतमाम बड़ा अच्छा पुर पुरतकलुफ़ एहतमाम था इफ्तार थी पर उन्होंने डिनर भी रखा है तो ये मैं समझता हूँ कि ये ऐसे प्रोग्राम होते रहने चाहिए उससे पहले गालिबांद दर्श वग़ैरह भी शायद था और जब मैं पोता था नवाज़ शरीफ और वो सलाम पेश किया जाता था तो अच्छी रिवायत है इसको कायम कैम रहना चाहिए जी इस वक्त हमारे साथ मौजूद है कच्छि मेहमान भीमपुरा जमात के जनरल सेक्रेटरी शकील अहमद बानोठिया आज की तकरीब के हवाले से उनसे जानेंगे सलामैकम शकील भाई वाईकम तो क्या कहेंगे आज की तकरीब के हवाले से भाई ये तो आ, सबसे पहले तो आपका शुक्रिया कि आप लोग यहाँ पर कवरेज के लिए आए दूसरी बात यह है कि कच्चीमन जमात भीमपुरा और जो प्रोग्राम तरतीब देते हैं ऑर्गेनाइज करते हैं कच्चीमन स्टूडेंट फेडरेशन भीमपुरा कई सालों पर यह प्रोग्राम हो ही थे और अलहमदिल्ला इसी जो है रफ्तार से जा रहा है आपके सामने ये प्रोग्राम है लोग बढ़ते जा रहे हैं तादाद बढ़ती जा रही है अलमदुल्लह और ये कारवां इसी तरह बढ़ता जा रहा है मुबारकबाद पेश करता हूँ फेडरेशन भीमपुरा यूनिट को कि उन्होंने माशाल्लाह इतने कम वक्तों में बहुत अच्छा प्रोग्राम ऑर्गेनाइज़ किया और आज जितने भी मेहमान हैं उन सबका भी शुक्रिया अच्छा और साथ ही मैंने जैसे आपसे कहा कि हजब रिवायत आप हर प्रोग्राम को इंडस विजन जो है वो पूरा कंट्रोल करती है और कवरेज देती है तो इस बार भी आपने इफ्तार पार्टी को कवरेज किया आपका सत्तार भाई का आप सबका इमरान का और सब पूरी टीम का आपका शुक्रिया कि आपने अच्छे अंदाज में कवरेज की और उम्मीद करता हूँ उसी तरह कच्ची मन बिरदारी के साथ आप खड़े रहेंगे जजाक लोमा खैर जी इस वक्त हमारे साथ मौजूद है अब्दुल करीम गोदराई साहब जो कि नायब सदर है कच्छी मम्म बीमपुरा जमात के आई एन से बात करते हैं अल्लाम करीम बसम्स असला अलैका या या रसूल सबसे पहले तो मैं शुक्रगुजार गुज़ार हूँ इंडस आइकॉन का कि आज वो इस प्रोग्राम की कवरेज के लिए यहाँ से शिवलाएँ और हमें इज़्ज़त अफजाई दी ये उन्नीस सौ सतासी से कच्छी उमन बिरादरी का तुर इम्तियाज़ है कि ये इफ्तार पार्टी होती है और इसी तरह गेमा गेमी रहती है अल्हम्दुलिल्लाह कच्छी उमन स्टूडेंट फेडरेशन बीमपोरा यूनिट के अहदेदारान इस बात के मुस्त मुबारकबाद के मुस्तक हैं कि वो इसको अरेंज करते हैं और कच्ची जमात जमानत बीम्परा इसकी सरपरस्ती करती है और अलहमद ला ये गुज्त कोई सैंतीस साल से ही अलहमदुल्ला है मैं दिल की गहराइयों से तमाम मेहमानों को खुश आमद कहता हूँ और शुक्रगुजार हूँ कि वो तशीफ लाते हैं और हमें इस प्रोग्राम में रौनक से वक्तें मैं यहाँ पर कहूँगा कि हम सब मिल एक कोशिश करते हैं और कोशिश अल्लाह तमयाब करवाता है और ये प्रोग्राम भी सक्सेसफुल रहा और आज एक जम गफफ़ी इस प्रोग्राम में शामिल हाल रही बहुत शुक्रिया आपका इंडस आइकॉन का तमाम मेहमानों का असलम आलैक्म वरहल अल्लाक वरहमल्ला सबसे पहले तो जो है ना मैं इंडस आइकन का जो है बहुत ज़्यादा शुक्रगजार हूँ ये हमारी सारी तकरीबों को जो है कवर करते हैं साथ साथ ये है कि तकरीब आपके सामने अल्लाह का शुक्र है अल्लाह पाक का बहुत एहसान है बहुत सक्सेसफुल इवेंट रहा हमारा और इसका सेहरा हमारी पूरी टीम को जाता है इसके साथ साथ हमारे जितने सीनियर मेम्बर्स हैं जमात के करीम भाई शकील भाई और जितने भी सीनियर मेंबर्स हैं सबों को बहुत ज़्यादा सहरा जाता है इस तरीके से प्रोग्राम्स होते रहते हैं कम्युनिटी का आपस में जोड़ रहता है आपस में जो है मुलाकात रहती है और असल जो सी एम एस एफ कश्मा स्टूडेंट फेडरेशन का काम है वो जो है स्टूडेंट्स को सहूलियात का फराम करना है अब उनके जो है कोर्सेज़ की सहूलियातों या उनके दीगर जो है ना वो एजुकेशनल मामला के सहूलियात हों तो हम उसके लिए कोशिश करते हैं अभी जो है बच्चों के फाइनल टर्म्स हो रहे हैं उनके जो है कोर्सेज़ के मामलों के अंदर मानत करते हैं तो उसके लिए ये है कि दीगर जो मुख्य आजाद हैं वो स्टूडेंट फेडरेशन का साथ देते रहें जमात का साथ देते रहें तो ये जमात एक मिडल मैन है जो लोग जो है वो खर्च कर सकते हैं और जो लोग बेचारे कुछ चीज़ों को ले नहीं सकते उनके दरमियान तो इसको जो है वो मुख्य अजात जितना ज़्यादा इस्ट्रॉग करना चाहिए उनके ऊपर है तो मैं उम्मीद करता हूँ कि इन ऐसे प्रोग्राम आगे होते रहेंगे और जो एजुकेशन से रिलेटेड चीज़ें उसके अंदर फेडरेशन और बढ़ के काम करती रहेगी उसमें सीनियर जो है वो सपोर्टिव करते रहें अप्रिशिएट करते रहें मुखेर आजाद जो है वो फाइनेंशियल तौर पे हेल्प करते रहें तो इनशाला सिलसिला चलता रहेगा जजा करना जी इस वक्त हमारे साथ मौजूद है प्रोग्राम कनवी स्टूडेंट फेडरेशन के सलेमान मुंद्रा आई एम से बात करते हैं आज के प्रोग्राम के हवाले से और जानते हैं वालकाम क्या कहेंगे आज जो प्रोग्राम आपने किया था तो हर साल की तरह इस साल भी हुआ है और माशाला बेहतरीन इंतजाम में हुआ है और बस ये हर साल की तरह आगे भी अगले साल भी इंशाल्लाह चलता ही रहेगा ये कारवा रुकेगा नहीं ताला हम हों या नहीं हो हमारे बाद भी इंशाल्लाह कारवा चलता रहेगा जी इस वक्त हम एम से बात करेंगे जी इस वक्त हमारे साथ मौजूद है इतशाम जो कच्ची मेमन स्टूडेंट फेडरेशन के अहदेदार भी रह गए हैं और आज की तकरीब के हवाले से अंसर जाने क्या कहेंगे आज की तकरीब के हवाले आज? आज की एक बहुत ही पुरमसरत तकरीब जो कि कच्ची उमन स्टूडेंट फेडरेशन भिम्पोरा यूनिट और कच्ची मेमन जमात भिम्पोरा की तरफ से कराई गई ये एक सालाना तकरीब है जो कि हर साल होती है और ये एक काफ़ी अच्छी तकरीब थी जिसका इनका और इसमें हमारे पीर साहब ने भी शिरकत की जिनके हम बेहद शुक्रगुजार हैं और सी एम एस एफ की दूसरी एक्टिविटीज़ के बारे में हम बताते चलें कि हम तालीमी मैदान में भी सी एम एस एफ पीछे नहीं है डिस कोर्स डिस्ट्रीब्यूशन फ़ीस के मामला आई टी कोर्स स्किल डेवलपमेंट कोर्स उसमें भी सी एम एस एफ की खास तवज्जो है और पढ़ाई के जिस शोबे में स्टूडेंट को सी एम एस एफ की ज़रूरत होगी तो सी एम एस एफ उसके साथ कंधे से कंधा में ला के खा रही बहुत शुक्रिया हर साल अलमदिल्ला ये प्रोग्राम होता है हमारा कच्ची मेमन का माशाल्लाह इसमें सिर्फ और सिर्फ कच्ची मेमन के लिए दावत नहीं होती है अलहमद हर आम और खास के लिए दावत होती है तो अल्लाह पाक का करम है काफ़ी सालों से प्रोग्राम चलता आ रहा है और इन चलता रहेगा इन बाकी आप लोग दुआ करो अल्लाह पाक ये कोशिश को अपनी बारगाह में कबूल करें मेरा नाम महमूद आदम उमर रवाला है और मैं भी कच्ची मेमन हूँ और माशाल्लाह माशाल्लाह कच्ची मेमन भिमपुरा वालों को मैं तय दिल से मुबारकबाद दूंगा कि इन्होंने हर साल की तरह इस साल भी प्रोग्राम को बहुत अच्छे तरीके से ऑर्गेनाइज़ किया और इनकी पूरी टीम का मैं शुक्रगुजार हूँ कि वो अपना कीमती वक्त दे रहे हैं जमात के लिए और सबको गेट टुगेदर कर रहे हैं और हमें इस बात की खुशी है कि इस मुबारक महीने में, में और ये इवेंट करके सबको एक जगह गेट टुगेदर करके और आपस में प्यार मोहब्बत और भाईचारा बढ़ा रहे हैं अल्लाह पाक इनको कामयाबों कामरान करें ये हम मुबारकबाद देते हैं सीम एफ से कि उन्होंने ये प्रोग्राम किया अलहमदिल्ला बहुत अच्छा प्रोग्राम है और हर साल करते हैं ये तारीख का प्रोग्राम और हम भी इनके साथ होते हैं पूरा जमात भी इनके साथ होती है फेडरेशन के साथ और तमाम दोस्त होते हैं हम मिल के करते हैं ये तो ये खुश आइंदी बात है और इन शाला अल्लाह के हुक्म से हर साल ये होता रहेगा माशाल्लाह बहुत बेहतरीन प्रोग्राम हुआ फेडरेशन का हर साल की तरह इस साल भी बड़ा कामयाब प्रोग्राम हुआ लड़कों ने बहुत अच्छी मेहनत की हमारी टीम ने बिमपोरा की टीम ने बहुत अच्छी मेहनत की और हम इनको मुबारकबाद पेश करते हैं कि आइंदा इससे और अच्छा प्रोग्राम हम करके इनको दिखाएँ और तारीफ़ के लायक हैं ये लोग